धूप से नहाए हुए एक मैदान में छोटे छोटे पीले चूजे चहचहा रहे थे। उनकी हंसी घास में गूंज रही थी। चमकते सूरज के नीचे वे चूजे हरे मैदान में आज़ादी से खेल रहे थे। उनकी खुशी से पूरा वातावरण जीवंत हो उठा था। सावधान रहना बच्चों, बहुत दूर मत जाना, माँ मुर्गी ने चेताया। उसकी आवाज़ में प्यार और चिंता झलक रही थी। अचानक एक चूजा फिसलकर एक गड्ढे में गिर गया। माँ माँ, वह चिल्लाया। माँ मुर्गी घबराकर उसकी ओर दौड़ी। उसी समय आसमान में काले बादल छा गए और बारिश शुरू हो गई। हर बूंद जैसे जमीन पर हथौड़े की चोट कर रही थी। तभी बारिश के बीच एक सफेद कुत्ता मैदान पार करता हुआ दौड़ा। उसकी आंखों में हिम्मत चमक रही थी। सफेद कुत्ता गड्ढे में कूद गया। एक एक कर वह बहादुर कुत्ता हर चूजे को बाहर निकालकर सुरक्षित जगह पर रखता गया। वह उस पल का सच्चा रक्षक था। छोटे पीले चूजे अपनी माँ के गर्म पंखों के नीचे दुबक गए, सुरक्षित और शांत। तुमने मेरे बच्चों की जान बचाई, माँ मुर्गी बोली। मैं तुम्हारा